हे दैया लो टकिया ना बोलो दैया लो टकिया ना बोलो सभी हमारे सभी भक्त ताली बजाएंगे ज्योति जगह। सेक्रेटरी साहब सरपंच साहब जी आप ठाड़े वाले संगे ना चलो मजा आ रहा। अच्छा जो भजन कम हुई है जो भजन के ले जाओ चलो। देखो देखो तुम तो झलक लगाओ वे तो अपने आप खड़े हो जाए। काहे अब दाई ले रही हूं जब जोर जोर से अगर उन्हें 500 जे तो 2000 आए हमें तो भरोसा है मेरे अच्छा पिया पिया देखो देखो पिया कितने प्रेम से पिया कह रही है। लेकिन काहे के सुनो जिंदगी भागवत हो रही कहीं से मन ज्यादा ना छोड़ दिया सका तो सेक्रेटरी साहब को मना लेना हे भीड़ी चलाए रे भैया जिगर से भैया कहीं भैया हो कितने जले पीली होते नहीं जल जल हे भीड़ी चलाए बस भैया और सेक्रेटरी साहब नहीं सामने आप नहीं आपके संगे तो हम सही लगे यही से भीड़ी जाता है जिगर रे भैया जिगर रे भैया जिगर रे भैया जिगर फट जे चुनरिया
अजय जो कि आज का जो कार्यक्रम चल रहा है सभी अतिथि जो यहाँ पर बाबा के दरबार में भागवत कथा चल रही है। सम्मानित श्री पारिचित ठाकुर साहब शरणलाल रावत, ठाकुर साहब ईश्वर लाल रावत, ठाकुर साहब सुरेश रावत और सम्मानित ठाकुर साहब कैलाश रावत उस दिन की भागवत हुई, लेकिन क्या वो हम हुई है कह रही सखियां ये छोड़ दैया हे छोड़ दैया फटे तुम्हें लगा था अच्छा वो तो डर लग रहा हो भगवान के पाठ में छेड़ो लाला पैसा तो हुई है ना, हमें ऐसा लग रहा है सब पैसा वाला मैं कंजूस बैठे नहीं अरे कम से कम 500 दे रहे थे, तुम 100 रुपए क्या दिया नए लायला हो गए और तुम ऐसे काम कर रहे हैं। लेकिन ये बोले संग की सहेली दूर न करे और हमारे सम्मानी भैया जी की तरफ से 501 रुपया आए थे। कम कर दो। हेलो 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 हेलो
उनकी क्या भाषा में समझ में नहीं आई। संग की सहेली पूर्ण कर गई, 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 पूर्ण कर दमदार हैं, बीच में कितने चाय चाहिए मजा बहुत डर लग रहा भगवान का। अरे ना जानो कहाँ ऐसे कटरी जाओ। अरे ना जानो खटे तुम बिटिया हम नहीं कह रहे जावा राधा कह रही है कृष्ण भगवान से। क्या बात मैं बिटिया बड़े घराने की, मैं बिटिया बड़े घराने की, बिटिया हो बड़े घराने के जिनके भागवत भरी भी कहाँ है हाथ उठा के बता दे कितने बैठ हाथ ऊंचे कर दे करवा लो। देखो जी ऐसे कर रहे जैसे हम ट्रैक्टर में लुगाई भाई के लिए आए हो। यही से क्या है ऐसी बेटी अच्छा साहब और जीजा जीजा दूसरी दीदी आई देखो तो भगवान जीजा अरे यहाँ पे ना जानो जीजा जीजा अरे जीजा ओ फटे दे
गई मोरी। हटी चला गया कैसे बोलो सेक्रेटरी साहब जी जाने जो नरिया मोरी महफिल में और भी ज्यादा आने वाला है। अरे कैसे जाओ अपनी होली के लिए काय अपनो आ रहा है तुम जिया नन से अरे चाचू नदिया हट गई अरे मत चोला ये फट जा लेकिन क्या बोले हे मान जाओ जी जाओ ना तानो अजय सम्मान हमारे लक्ष्मण सिंह सरपंच साहब अध्यक्ष साहब की ओर से ये 500 रुपए का पुरस्कार हमारे लाने प्राप्त होता है। आशीर्वाद गुरु के रूप में मंडल की ओर से सम्मान हमारे बादशाह दिनेश भैया जी अवधेश भैया जी उनकी ओर से सभी कलाकारों का सम्मान किया जाता है। मंडल की ओर से हार्दिक कह रहे हे मान जाओ रे जिया अच्छा हे मान जाओ हे मान जाओ रे जिया जिया ऐसे देखो हम गाएंगे ओ फटे आज सम्मानीय हमारे बादशाह जी और दिनेश भैया जी सभी कलाकारों को 501 रुपए का पुरस्कार देते हैं। पूरे मंडल के लिए हमारी ओर से बहुत बहुत धन्यवाद। क्या वो है ज्योति जी